আগামী ষোলোই নভেম্বর থেকে স্কুল কলেজ খোলার সিদ্ধান্ত নিয়েছে রাজ্য সরকার আর এই সিদ্ধান্তকে স্বাগত জানিয়েছে স্টুডেন্টস ইসলামিক অর্গানাইজেশন অফ ইন্ডিয়া বা এসআইও তবে এরই সঙ্গে স্কুল ছুট নিয়ন্ত্রণে সরকারের ভাবনাও প্রকাশ করতে হবে বলে এই সংগঠনের তরফে জানানো হয়েছে সংগঠনের রাজ্য সভাপতি সাবির আহমেদ জানান শিক্ষাঙ্গন খোলার জন্য তারা দীর্ঘদিন আন্দোলন চালিয়েছেন সরকারের এই সিদ্ধান্ত সময়োপযোগী তবে দীর্ঘদিন স্কুল বন্ধ থাকায় স্কুল ছুটের সংখ্যা বেড়েছে তাই স্কুলছুট নিয়ন্ত্রণে সরকারের এক বিশেষ স্কিম তৈরি করার কথা বলেছেন তিনি দুয়ারে শিক্ষক পাঠিয়ে পড়ুয়াদের ফিরিয়ে আনার কথাও বলেছেন শুধু স্কুল ছুট নিয়ে নয় একাধিক দাবিতে সরব হয়েছে এসআইও করোনাকালে ভ্যাকসিনের উপর জোর দেওয়ার কথা বলেছেন এই সংগঠনের সর্বভারতীয় সভাপতি মোহাম্মদ সালমান আহমেদ আঠারো বছরের ঊর্ধ্বে সকল পড়ুয়াকে ভ্যাকসিন দেওয়ার দাবি জানিয়েছেন তিনি দেখি আমাদের ডিমান্ড তো এই कि आपको क्लास फेज वाइज ओपन करें ठीक है अभी तक तो कुछ नहीं कर रहे थे लेकिन बेसिक डिमांड यही है कि कंप्लीट एजुकेशन को शुरू करना चाहिए अब आप देखिए कि सरकार की पॉलिसीज़ में नीतियों में कितना प्रॉब्लम है एक तरफ वो ये कह रहे हैं कि 18 साल से कम उम्र के लोगों को हम वैक्सीन देंगे नहीं तो अब आप बिलो टेंथ के लोगों को वैक्सीन भी नहीं देंगे फिर ये भी बोल रहे हैं कि वैक्सीन भी नहीं देंगे और इनकी एजुकेशन भी शुरू नहीं करेंगे और दूसरी तरफ ये कि ऑनलाइन एजुकेशन जैसे मैंने शुरू से कहा कि ऑनलाइन एजुकेशन का मॉडल कम्प्लीटली फ़ेल मॉडल है हमारे देश में तो वो चल नहीं सकता अब आप सिर्फ प्रमोट करके पास हो रहे हैं वो बच्चा रिजल्ट तो उसके हाथ में आ रहा है लेकिन उसके पास कोई चीज़ नहीं आ रही और उसके पूरे फ्यूचर से ये सरकार खिलवाड़ कर रही है तो हमारी डिमांड ये कि फेज़ वाइज शुरू करें ठीक है पंद्रह नवम्बर से अगर आप नाइन्थ से ट्वेल्थ शुरू कर रहे हैं तो दस पंद्रह दिन रुकी और उसके बाद जो है वो नीचे की क्लासेस शुरू कीजिए एक पैच में नहीं हो सकता तो दो तीन शिफ्ट में चलाइए लेकिन बेसिक एजुकेशन रिज्यूम होनी चाहिए पॉलिसी का देखिए न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बनने से पहले एस आई इंडिया ने पूरे देश में बहुत बड़े पैमाने पर अभियान चलाया बहुत सारी कंसल्टेशन मीट्स की और उसके थ्रू हमने बहुत डिटेल सजेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को केंद्र सरकार को सबमिट किए और हम ये बात कहेंगे कि हमारे सजेशंस में से बहुत सारे सजेशंस को केंद्र सरकार ने एक्सेप्ट किया तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी को ब्लैंकेटली ये कहना कि सब खराब है या सब सही है ये बात उचित नहीं है उसमें बहुत सी चीज़ें अच्छी हैं खास तौर पर एजुकेशन के एक्सेस को लेकर जो बात कही गई है बेसिक एजुकेशन के राइट को एट से बढ़ाकर ट्वेल्थ तक करने की जो बात की गई है मल्टीपल ऑप्शंस क्रिएट करने की जो बात कही गई है तो ऐसी बहुत सी चीज़ें अच्छी हैं जो प्रॉब्लमेटिक चीज़ें उसमें से एक तो शिक्षा का निजीकरण है एजुकेशन का कमर्शलाइजेशन है उसको महंगा करना उसको प्राइवेट करना है दूसरी जो बड़ी समस्या है वो भारतीय संस्कृति के नाम पर एक ख़ास कल्चर को एक खास संस्कृति को इम्पोज़ करने की कोशिश और भारत के इंडिजीनियस कल्चर को दीगर कल्चर्स को ख़त्म करने का जो प्रयास है हिंदी को इम्पोज़ करने की और हिंदी को इम्पोज़ करते हुए तमिल को मराठी को बंगाली को और दूसरी जबानों को दूसरी भाषाओं को और उसके कल्चर को जो ख़त्म करने की जो कोशिश है फिर शिक्षा का जो सेंट्रलाइजेशन है जो फेडरलिज़म को देश के ख़त्म करने की और हर चीज़ को आप सेंट्रलाइज़ करने की और सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर को जमा करने की जो कोशिश है तो ऐसी कुछ चीज़ें प्रॉब्लमेटिक हैं हम उसका अपोज कर रहे हैं बाकी ओवरऑल बहुत सी चीज़ें उसमें पॉजिटिव भी हैं देखिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है और मॉरल एजुकेशन का ताल्लुक इस बात से है कि शिक्षा को लेकर आपकी विचारधारा क्या है अगर लोग ये समझें या सरकार ये समझे कि शिक्षा का उद्देश्य सिर्फ इतना है कि अंबानी और अडानी और टाटा और बिरला की कंपनी में काम करने के लिए कुछ इंजीनियर्स मिल जाएँ कुछ प्रोफेशनल्स मिल जाएँ कुछ स्किल्ड लेबर्स मिल जाएँ तो शिक्षा ऐसे ही चलेगी जिसमें सिर्फ टेक्निकल एजुकेशन होगी कुछ प्रोफेशनल नॉलेज होगा बाकी इथिक्स नहीं होगा वैल्यूज़ नहीं होगी मॉरेलीटी नहीं होगी लेकिन अगर आपके सामने शिक्षा का उद्देश्य ये है कि शिक्षा के ज़रिए अच्छे नागरिक बने अच्छे इंसान बने तब आप इंसानों को जो मॉरल वैल्यूज़ भी सिखाएंगे तो ऐसा ही हो उसको लेकर बहुत पहले से काम करती है और हम समझते हैं कि शिक्षा का एक उद्देश्य जहाँ यह हो कि एक अच्छा इंजीनियर बने एक अच्छा डॉक्टर बने वहाँ यह भी होना चाहिए कि वो एक अच्छा इंसान भी बने वो ऐसा इंजीनियर नहीं बने कि बिल्डिंग बना तो रहा है लेकिन ऐसी बना रहा है कि गिर जाए वो ऐसा डॉक्टर नहीं बने कि वो पेशेंट को जो सिर्फ लूट रहे तो ये उसी वक्त हो सकता है जब नैतिकता को मॉरल वैल्यूज को लाया जाए उसको लेकर हमने अपने न्यू एजुकेशन पॉलिसी के रिकमेंडेशन में भी सबमिट किए हम खुद भी कैंपस में कॉलेज में स्कूल्स में अपने लेक्चर सेमिनार और अपने अलग अलग अभियानों के जरिए से अवेयरनेस पैदा करने की कोशिश करते हैं এক্ষেত্রেই আমরা হায়ার এডুকেশনের জন্য স্টুডেন্টদেরকে যাতে তারা হায়ার এডুকেটেড হতে পারে জন্য ওয়েস্ট বেঙ্গল এসআই বিভিন্ন প্ল্যাটফর্ম তৈরি করার প্রচেষ্টা চালিয়েছে এবং এখনও করে যাচ্ছে যাতে করে আমাদের স্টুডেন্টসরা যাতে খুব সহজে হায়ার এজুকেটেড হতে পারে যেখানে যে সমস্ত জায়গাতে এডুকেশন ফ্যাসিলিটি নেই যে সমস্ত ডিস্ট্রিক্টে আমাদের ইউনিভার্সিটি নেই স্কুল পর্যাপ্ত পরিমাণে নেই বা কোনো স্কুল বা হায়ার এডুকেশনের কোনো ইনস্টিটিউশন যেসব জায়গায় নেই সেসব জায়গাতে আমরা বিভিন্ন সময় ডিমান্ড রেখেছি গভর্নমেন্টের কাছে লোকাল অ্যাডমিনিস্ট্রেটর কাছে যাতে করে সেসব জায়গায় এডুকেশন সিস্টেম যাতে বা ইনস্টিটিউট তৈরি করা হয় যাতে করে স্টুডেন্টসরা যাতে খুব সহজে সেখান থেকে শিক্ষা অর্জন করতে পারে এবং স্টুডেন্টসের শিক্ষা অর্জন করার ক্ষেত্রে যে ফিজের ব্যাপারটা এটা আলোচনা শিক্ষাকে দেওয়া এক্ষেত্রে এসব সব বরাবরই প্রশ্ন তুলেছে যাতে করে শিক্ষাকে যাতে খুব সহজে খুব কম খরচে স্টুডেন্টরা নিতে পারে যাতে করে হায়ার এডুকেশন অর্জন করার জন্য স্কলারশিপের ব্যবস্থা করা যেতে পারে লাস্ট কোভিড নাইন্টিন যে সমস্যা তৈরি করেছে ইকোনমিকের ওপরে বা অনেক যারা মৃত্যুবরণ করেছে কোভিড নাইন্টিনের কারণে আমরা তো লাস্টে এরকম প্রস্তাব রেখেছিলাম যাদের তাদেরকে ফ্রি অফ কষ্ট শিক্ষা তাদের যত খরচ হবে ক্ষেত্রে তাদের বাড়ির সন্তানদের সেই অভিভাবকের সন্তান যারা কাজ হারিয়ে দিয়েছে কোভিড নাইন্টিনের কারণে তাদেরকে এতে সঠিকভাবে সরকার প্রোভাইড করে এজুকেশান সিস্টেম বা

আমরা আমাদের স্থানীয় সংগঠনের পক্ষ থেকে এই আহ্বান দাবি রাখছি যে আলিয়ার যে সমস্যা সেটাকে নিয়ে সরকার অলরেডি কমিটি গঠন করেছে তারা কমিটির মাধ্যমে সেটা করছে আমরা যাচ্ছি হবে তদন্ত যে সমস্যাগুলো ফেলে উঠছে উঠে আসে সেগুলো সমস্যাগুলো নিরপেক্ষ তদন্ত যারা কী কী কারণে সেখানে টাকা অ্যালোটমেন্ট হচ্ছে না টিচার হচ্ছে না যারা চাকরি করছে তাদের ফিজ প্রোভাইড হচ্ছে না যারা পিএইচডি করছে তারা তাদের স্কলারশিপ থেকে বঞ্চিত হচ্ছে সে সমস্ত কারণগুলো ফাইন্ড আউট করা হোক এবং খুব দ্রুত যাতে সরকারের পদক্ষেপ নেই যাতে এই সমস্যাগুলো তাদের সমাধান হোক তাতে সঠিকভাবে আলিয়া একটা প্রতিষ্ঠান যেখানে অনেকেই অনেক সব মিলিয়ে ভর্তি হয়েছে নিজের সম্পূর্ণ বাস্তব করার জন্য অ্যাডমিশন হয়েছে সেখানে হায়ার এডুকেটেড হওয়ার জন্য ভোট অ্যাডমিশন নিয়েছে তো এই যে সমস্ত ফলে উঠে আসছে সেই সমস্ত সকালে শর্ট আউট করার জন্য ইউনিভার্সিটি কমিটি এবং গভর্নমেন্ট উভয় যাতে উদ্যোগ নিয়ে যেতে খুব দ্রুত শর্ট আউট করে এটা আমাদের অবস্থান স্ট্যান্ড আছে